Good morning, students. Today we are going to study conjunctions. Okay, so this is our topic. And conjunctions, what is a conjunction? हम ये पता करते हैं. Okay, so first is what is conjunction? हम conjunction में conjunctions काफी सारे होते हैं. But now, for now we are reading. We are going to study and, but, and or. Okay, so what is a conjunction? A conjunction is a word which connects words or group of words or short sentences. जैसे and, but, and or. ये conjunctions हैं और ये इनको हम काम में लेते हैं जब हमें sentences को जोड़ना होता है. When we connect two words, when we connect two sentences, we use and, but, and or. How do we use and, but, and or? We generally speak Hindi. So, the Hindi meaning of these words are and, or, but, lekin. And the meaning of or in Hindi is ya. Okay, is that clear? It would help us to use these words in sentences. Okay, so a conjunction is a word which connects words or group of words or short sentences. For example, Ram and Shyam. Ram and Shyam are going to play. Are going to play cricket. Ram and Shyam are going to play cricket. So the word Ram and Shyam, inka connective kaun hai? Conjunctions are connectives. So Ram and, yahan par baat ho rahi hai similar ideas. And shows only when we talk about similar ideas. Similar ideas ye hai ki Ram, agar hum bole inko alag alag likhna ho to Ram is going to play cricket. Okay? Second, Shyam is going to play cricket. Okay? So, these are two different sentences. Ram is going to play cricket. Shyam is going to play cricket. Okay, so we use connectives to short the sentences, to reduce the length of the sentence. कैसे? इतने दो अलग-अलग sentences लिखना जरूरी नहीं है. हम उसको short कर सकते हैं और short करके क्या लिखेंगे? Ram and Shyam are going to play cricket. So हम जब इनको जोड़ रहे हैं, these things are same in both two sentences. Similar है कि दोनों ही खेलने के लिए जा रहे हैं cricket. Okay? But Ram and Shyam, इनको हमें जोड़ना है तो connective and or का use किया. और जब हम इनको use कर रहे हैं तो यहाँ पर ये दोनों मिलके nouns क्या हो जाती है? Plural. So हम यहाँ पर verb क्या use लेंगे? Is नहीं लेंगे, are लेंगे. Because यहाँ पर राम एंड श्याम यहाँ पर प्लूरल हो गए हैं, दो हैं. ओके, इज दैट क्लियर? ओके, सो राइट इट डाउन दिस डेफिनेशन. ओके, आई विल राइट सम मोर एग्जांपल्स. ओके, वी यूज connectives
reduce the to reduce the length of sentences. Okay, so write this definition and then I will give some examples. Okay, now we are going to describe to understand the meaning of end. Where do we use end in a sentence? Hum end ka use kab karte hain? Okay, aur kaun se situations mein karte hain? We use end to join similar ideas or to add information. Jab hame sentences mein information add karni hoti hai या फिर जब हमें सिमिलर आइडियाज, जब आइडियाज एक से मिलते हुए हैं, जब हमारे पास सिमिलर एक जैसे आइडियाज हो अगर सेंटेंसेस में, या फिर इंफॉर्मेशन हमें उसमें कुछ और ऐड करनी हो, एडिशनल एक इंफॉर्मेशन ऐड करनी है, तो हम क्या यूज करेंगे? एंड. ओके, फॉर एग्जांपल आई लाइक ऑरेंजेस एंड एप्पल्स. सो बोथ सिमिलर आइडियाज क्या है? आई लाइक ऑरेंजेस एंड आई लाइक एप्पल्स. आई एम सेइंग आई लाइक ऑरेंजेस एंड आई लाइक एप्पल्स. सिमिलर आइडिया है, हम एक इंफॉर्मेशन एड कर रहे हैं कि ऑरेंजेस के साथ साथ हमें एप्पल्स भी पसंद है. ओके, मुझे एप्पल भी पसंद है. सो आई लाइक ऑरेंजेस, हमें इंफॉर्मेशन एड करी यहां पर, इंफॉर्मेशन एड की, इसलिए यहां पर एंड का यूज किया. एंड यहां पर आइडिया सिमिलर है, जब हमारे पास आइडिया सिमिलर होंगे तभी हम एंड का यूज करेंगे. ओके, इन सेकंड सेंटेंस, दिस फ्राइडे इज अ हॉलीडे एंड आई वुड लाइक टू गो टू द फेयर. इस शुक्रवार हमारा हॉलीडे है, हम छुट्टी पर हैं. ओके, एंड इस चीज में ये जो इंफॉर्मेशन, एक इंफॉर्मेशन है, इसमें हमने और एक इंफॉर्मेशन ऐड करनी है. ओके, सो अब क्या करेंगे? एंड का यूज करेंगे. और आइडिया जो है वो पॉजिटिव में जा रहा है, वो नेगेटिव नहीं है. नेगेटिव में हम बट का यूज करेंगे. ओके, बिकॉज द हिंदी मीनिंग इज लेकिन. लेकिन मतलब बात जो चल रही है उसको नेगेटिव में ले जाना है अगली सेंटेंस में. बट नाउ यहाँ पर इंफॉर्मेशन हमें पॉजिटिव मिल रही है. यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन दी कि दिस फ्राइडे इज अ हॉलीडे एंड आई वुड लाइक टू गो टू द फेयर, और मुझे मेले में जाना है. और मुझे मेले में जाना है. ओके, आई वुड लाइक टू गो, मैं पसंद करूंगा मेले में जाना. तो यहां पर इंफॉर्मेशन, बोथ इंफॉर्मेशन आर पॉजिटिव एंड दे आर सिमिलर. दैट्स व्हाई वी आर यूजिंग एंड कनेक्टिव हियर. ओके, ऑलराइट, नाउ आप इसको नोट करो. ओके, नोट इट डाउन. आपको इसका हिंदी मीनिंग भी हमेशा याद रखना होगा कि इसका मतलब है और मतलब हमें और कुछ लिखना है, और कुछ बोलना है, इसी वजह से हम और का यूज करेंगे. ओके, आप इसको लिख लीजिए.
ओके स्टूडेंट्स, अब हम बट का यूज देखेंगे. ओके, सो अब यहां पर हम देखेंगे कि कौन से कंडीशंस में हम बट का यूज करते हैं. वी यूज बट टू शो अ डिफरेंस और एन अपोजिट आइडिया. जब हम किसी भी कोई भी सेंटेंस अगर होता है, फॉर एग्जाम्पल दिस, जब हमें उसमें कोई डिफरेंस लाना हो, जब हमें उसमें कोई अंतर दिखाई देता है या फिर कोई अपोजिट आइडिया है, जो बात पहले कही गई है उसके अपोजिट हमें बात कहनी हो, तो हम उन दोनों सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए किसका यूज करेंगे? बट का. ओके, लेकिन आवर क्लास टीचर इज स्ट्रिक्ट बट काइंड. ओके, बोथ हियर बोथ आइडियाज आर अपोजिट. आवर क्लास टीचर इज स्ट्रिक्ट. ओके, वो बहुत स्ट्रिक्ट है. क्लास टीचर स्ट्रिक्ट भी है लेकिन काइंड भी है. वो बहुत ज्यादा हमारी हेल्प करती है बट स्ट्रिक्ट है. तो ये दोनों आइडियाज क्या है? एक दूसरे के विपरीत, एक दूसरे के अपोजिट है. इस वजह से हमें इसे जोड़ने के लिए एंड का यूज तो नहीं कर सकते. आवर क्लास टीचर इज स्ट्रिक्ट एंड काइंड. नाउ दीज आर नॉट सिमिलर आइडियाज, दीज आर अपोजिट आइडियाज. सो दैट्स व्हाई वी वुड यूज बट. ओके, आवर क्लास टीचर इज स्ट्रिक्ट बट काइंड. स्ट्रिक्ट एंड काइंड आर अपोजिट टू ईच अदर, दैट्स व्हाई वी वुड यूज बट. इन सेकेंड सेंटेंस वी सी सारा रेन फॉर द बस बट मिस्ड इट. सारा ने बस के लिए दौड़ लगाई बट लेकिन क्या हुआ? फिर भी वो मिस कर दी उसने बस. बस को मिस कर दिया, ये क्या हुआ? दोनों अपोजिट आइडियाज हैं. अगर यहां पर आता कि सारा रेन फॉर द बस और यहां मिस्ड की जगह अगर होता कॉट, उसने बस पकड़ ली, तो यहां पर क्या जाता? एंड. बिकॉज यहां पर वो आइडियाज क्या होते? सिमिलर होते. सारा रेन फॉर द बस एंड कॉट इट, और फिर उसने उसको बस को पकड़ लिया. बट यहां पर उसने बस मिस की है. सो यहां पर बोथ जो सेंटेंसेस हैं, बोथ जो मीनिंग है, इस वाला ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट एक दूसरे के अपोजिट है. सो वी विल यूज बट. ओके, बहुत इजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए. बहुत आवर क्लास टीचर इज स्ट्रिक्ट बट काइंड. बोथ आर अपोजिट, बोथ आर अपोजिट. यहां पर सारा रेन वो दौड़ी बस के लिए पर फिर भी मिस्ड इट. इसका मतलब बोथ आर नेगेटिव. एक्चुअली नेगेटिव एंड अपोजिट, सो दैट इसीलिए हम यहां पर बट का यूज करेंगे. ओके, ऑलराइट, ये क्लियर हो चुका है. अब हम आगे और का यूज पढ़ेंगे, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए. ऑलराइट स्टूडेंट्स, आपने ये कंप्लीट कर लिया होगा. अब हम और का यूज पढ़ लेते हैं. ओके स्टूडेंट्स, सो हम पढ़ रहे हैं और का यूज. सो और हम कब यूज करेंगे? वी यूज और टू शो अ चॉइस बिटवीन टू और मोर ऑप्शंस. जब हमारे पास एक ऑप्शन नहीं,
हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं या फिर दो से ज्यादा जब ऑप्शंस होते हैं तब हम उनके बीच में क्या यूज करते हैं, और का यूज करते हैं। हाँ कैसे, एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। व्हाट वुड यू प्रीफर, एन आइसक्रीम और चॉकलेट? आप इनमें से क्या प्रीफर करेंगे, क्या खाना पसंद करेंगे, एक आइसक्रीम या और का हिंदी मीनिंग क्या होता है, या आप क्या खाना पसंद करेंगे, व्हाट वुड यू प्रीफर, व्हाट वुड यू लाइक टू हैव, एन आइसक्रीम और अ चॉकलेट। आपको आइसक्रीम पसंद है या चॉकलेट, या हमारे पास ऑप्शंस हैं। हम यहाँ पर एंड का यूज नहीं कर सकते, हमसे पूछा जा रहा है या आपको आइसक्रीम पसंद है या फिर चॉकलेट पसंद है, सो वी वुड यूज और, ओके, बिकॉज हमारे पास ऑप्शंस दिए गए हैं जिनमें से हमें एक बताना है। सो व्हाट वुड यू प्रीफर, एन आइसक्रीम और अ चॉकलेट। सो यहाँ पर या आइसक्रीम या चॉकलेट। इन सेकंड सेंटेंस वी सी, डू यू ट्रेवल बाय बस और ट्रेन? आप बस के थ्रू ट्रेवल करते हो, यात्रा करते हो, या फिर ट्रेन से, या फिर या आप बस से जाते हैं या ट्रेन से जाते हैं। Here we are given options, here we are given choices, कि हमारे पास choice दी जाती है, हम उन choices के बीच में और का ही use कर सकते हैं, okay? Alright, is that clear? So we use or to show a choice between two or more options. हमारे पास दो या दो से ज्यादा जब options होते हैं, हम उनको जोड़ने के लिए और मतलब या का use करते हैं, okay? Examples, what would you prefer, an ice cream or a chocolate? एक आइसक्रीम या एक चॉकलेट। Do you travel by bus or train? आप बस से यात्रा करते हैं या ट्रेन से, या ओके, ऑलराइट, प्लीज राइट इट डाउन। You can very easily use these connectives and but and or in sentences. Okay? बहुत easy है। And का मतलब और होगा, but का मतलब लेकिन, और का मतलब या। हम हिंदी में बहुत easily समझ सकते हैं, इसीलिए हिंदी meaning भी याद होना बहुत जरूरी है। Okay? ओके स्टूडेंट्स, आपने ये नोट कर लिया होगा। अब हम आगे कुछ और सेंटेंसेस देखते हैं जो कि आपको फिलअप करना है, ओके, ऑलराइट स्टूडेंट्स, हियर आर सम सेंटेंसेस। हम जहां पर देखेंगे कि कहां पर हम एंड का यूज करेंगे, कहां पर हम बट का यूज करेंगे और कहां पर हमें ओ यूज करना है, ओके। सो इन फर्स्ट सेंटेंस वी सी, द डॉग इज अ फेथफुल ब्लैंक इंटेलिजेंट एनिमल। हम यहाँ पर इंफॉर्मेशन एक ऐड कर रहे हैं, क्या आना चाहिए, हम यहाँ बता रहे हैं डॉग फेथफुल एनिमल भी है और इंटेलिजेंट एनिमल भी है। हम उसकी दो क्वालिटीज बता रहे हैं और दोनों पॉजिटिव हैं, हम नेगेटिव नहीं बता रहे हैं। व्हाट वी शुड यूज हियर, ऑफ कोर्स एंड, हम यहाँ इंफॉर्मेशन ऐड कर रहे हैं, द डॉग इज अ फेथफुल एंड इंटेलिजेंट एनिमल, ओके, वो फेथफुल भी है और वो इंटेलिजेंट भी है। इन सेकंड सेंटेंस वी सी, आई वांट टू गो टू प्ले ब्लैंक, आई एम सिक, मैं खेलने जाना चाहता हूँ, खेलने जाना चाहती हूँ, आई एम सिक, मैं बीमार हूँ। बोथ आर नेगेटिव सेंटेंसेस, बोथ आर अपोजिट आइडियाज। हमें नेगेटिव सेंस मिल रहा है तो यहां पर हम क्या लेंगे काम में, बट का यूज, वेरी गुड। अब यहां पर
In third example, is it Thursday? Friday today? आज सिर्फ आज क्या है? Thursday है या Friday है? हमें यहाँ पर क्योंकि आज सिर्फ एक ही दिन हो सकता है, दो दिन एक साथ नहीं हो सकते, तो यहाँ end तो होने से रहा, end हम use नहीं कर सकते। Thursday and is it Thursday and Friday today? क्या Thursday और Friday दोनों है क्या आज? नहीं, यहाँ पर क्या use मिलेंगे? और का, because यहाँ हमारे पास two choices हैं, जिनमें से हमें एक काम में लेना है। Is it Thursday or Friday today? In next and the last sentence we see Rohan, Priya, blank. Rahul came to my birthday party yesterday. हम यहाँ information add कर रहे हैं. Rohan भी आए थे, Priya भी आई थी, and Rahul came to my birthday party yesterday. यहाँ पर हमने information add की है कि राहुल प्रिया के साथ कौन? राहुल भी आया था, इसलिए हम यहाँ पर एंड का यूज करेंगे। ऑलराइट, ये सब कुछ क्लियर हो जाना चाहिए, बहुत इजी है, सबसे इजी है एक्चुअली, तो आपको ये नोट करना है, यू विल गेट द सफिशिएंट टाइम, नो डाउट। आप इसे बिल्कुल फेयर एक्सरसाइज के रूप में लिखेंगे, as a fair exercise, okay? Note down. ओके स्टूडेंट्स, तो ये आपने कर लिया होगा, आपको इसका रिवीजन बार बार करते रहना है, और जहां भी आप ये वर्ड्स पाते हैं एंड बट एंड और, इनका आपको ध्यान रखना है कि ये सेंटेंस में कैसे यूज हुआ है। ओके ओके।